आज हमारा पास देखिए एक एम्पलीफायर आया है आउजा का। इसका मॉडल नंबर है SSA160EM। ये देखिए SSA160EM, जिसमें साउंड आ रहा है लेकिन थोड़ा कम साउंड आ रहा है। कम साउंड आने से क्या चेक करना है और कैसे इसे रिपेयर करना है, क्या चेंज करने से साउंड ज़्यादा आता है, हम इस वीडियो में आपको पूरा दिखाएंगे। तो पहले हम मल्टीमीटर को लेते हैं, लेके चेक करते हैं, आप लोग देखते रहिए। साउंड कम आने से सबसे पहले हमें इसका ट्रांजिस्टर चेक करना पड़ता है। ये देखिए यहाँ पे 2 ट्रांजिस्टर लगा है, ये एक और यहाँ पे है 2। तो ख़राब भी मुझे मिल चुका है ट्रांजिस्टर और अच्छा वाला भी मिल चुका है। दोनों को मैं आप लोगों को चेक करके दिखाता हूँ, ख़राब में क्या रीडिंग आता है और आज अच्छा वाले में क्या रीडिंग आता है। पहले अच्छा वाला देख लेता हूँ। ये देखिए ट्रांजिस्टर, इसका 2 वायर हमने निकाल दिया और एक वायर बॉडी का साथ है, उसे वो लगा रहने से भी प्रॉब्लम नहीं है। ये दोनों को निकालना है। निकालने के बाद मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड में सिलेक्ट करना है। फिर ये देखिए यहाँ पे मैं ग्राउंड कोक लगाया और नेक्स्ट वाले में लगाया, तो कुछ भी रीडिंग शो नहीं किया। ये देखिए कुछ भी रीडिंग शो नहीं किया। और ये लाल वायर वाला जो ग्राउंड है उसमें भी लगाया, कुछ भी शो नहीं किया। तो हम अभी हम मीटर को उल्टा करके लगाते हैं, रेड को लगाते हैं, इस पे लगा के देखते हैं। ये देखिए 554 रीडिंग दिखा रहा है और ग्राउंड का साथ लगाने से भी 551 दिखा रहा है। 551 और 554 उल्टा के मापने से इसमें कुछ रीडिंग नहीं दिखा रहा है। तो ये ट्रांजिस्टर हमारा अच्छा है, ये ट्रांजिस्टर अच्छा है। ये नीचे वाला भी अच्छा है, मैं माप के देखा हूँ। और ख़राब वाला देखिए, इसमें इसका भी वायर मैं निकाल दिया हूँ। ख़राब वाला देखिए, पहले हम इस साइड से मापते हैं, मीटर की तरफ देखिए, कुछ भी शो नहीं किया देखिए। और ग्राउंड का साथ मापने से शो कर रहा है, इसमें कंटिन्यूटी दिखा रहा है। ये देखिए इसमें कंटिन्यूटी दिखा रहा है 0.66। उल्टा के माप के दिखाता हूँ। देखिए इन दोनों टैंक में कुछ शो नहीं कर रहा है और ग्राउंड का लाल वायर वाला का साथ मापने से 65। तो ये ट्रांजिस्टर हमारा ख़राब है। इसका नीचे वाला भी ख़राब है, 4 है टोटल। इस साइड का दोनों ट्रांजिस्टर हमारा ख़राब हो गया है और इस साइड का दोनों ट्रांजिस्टर अच्छा है। तो अभी हमें क्या करना है, इस साइड का अच्छा है तो इसको फिर लगा देंगे हम, इसको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। और जो ख़राब दिखा रहा है उसको हम चेंज करेंगे। सेम नंबर का ट्रांजिस्टर लगाइए, तब लास्टिंग ज़्यादा करेगा। इसे जोड़ दिया हूँ और इसे भी जोड़ देता हूँ। ये दोनों चेंज करने का बाद हमारा साउंड पूरा पहले जैसा आ जाएगा। तो एम्पलीफायर का साउंड का प्रॉब्लम आने से आप लोग सबसे पहले इन चारों ट्रांजिस्टर को चेक कर लेना है, 4 हो या 2 हो, जो भी हो इसे चेक कर लेना है। इसे चेक करने का बाद भी साउंड क्लियर नहीं आ रहा है, कम आ रहा है, तब जाके पीसीबी में ढूंढना है। पीसीबी में क्या क्या ढूंढना है उसका पहले से वीडियो में बना के रखा हूँ, आप मेरा प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। और चाहे तो कमेंट में भी बता सकते हैं, कमेंट में भी बताने से मैं बता दूंगा क्या क्या चेक करना है। ऑलरेडी इसका वीडियो बना के भी रखा हूँ। तो मैं ये दोनों ट्रांजिस्टर को चेंज कर लेता हूँ। तब तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक शेयर कीजिए। फेसबुक में देखने से फॉलो कीजिए और कुछ भी डाउट होने से मेरे को कमेंट कीजिए, मैं रिप्लाई कर दूंगा। मैं दोनों ट्रांजिस्टर चेंज कर लेता हूँ, चेंज करके आप लोगों को दिखाता हूँ। अभी देखिए हमने ट्रांजिस्टर को बाहर निकाल लिया है। बाहर एक बार आपको चेक करके दिखाते हैं ख़राब वाला और अच्छा वाला कैसे पता चलता है। ये देखिए बाहर कैसे चेक करते हैं।
ये देखिए 478 का आसपास, और इसका साथ कुछ शो नहीं कर रहा है। ये देखिए 478, 79, और ग्राउंड का साथ, बॉडी का साथ मापने से भी 470 का आसपास दिखा रहा है। ये देखिए, और इसको उल्टा के मापने से कुछ भी नहीं दिखा रहा है। देखिए कुछ भी नहीं दिखा रहा है। ये हमारा अच्छा वाला है, ये दोनों हम लगाएंगे। और खराब वाला ये देखिए, इसका साथ मापने से कुछ नहीं है, इसका साथ मापने से भी कुछ नहीं है, और ग्राउंड का साथ मापने से इस टैंक का साथ कुछ नहीं है, और इसका साथ देखते हैं, इसका साथ शॉर्टेज है। देखिए ये देखिए, बाज़ार मोड़ में डालने से बाज़ार भी मारेगा। मेरा मीटर का बाज़ार खराब हो गया है। तो ये देखिए कंटिन्यूटी 65 दिखा रहा है, ये हमारा शॉर्ट है। ये उल्टा के मापने से भी दिखाएगा। ये देखिए, ये देखिए उल्टा के मापने से भी दिखाएगा। ये दोनों हमारा शॉर्ट है और ये दोनों अच्छा है। ये दोनों हम लगाएंगे। अभी सोल्डरिंग कर देता हूँ, सोल्डरिंग करके एक बार बजा के दिखाऊंगा। और इसमें लगाने का टाइम, ये देखिए हीट सिंक पेस्ट, इसे ज़रूर लगाइएगा, तब गर्म होने से थोड़ा मदद करता है। ये हीट सिंक पेस्ट ज़रूर लगाना है। तो देखिए हमने ट्रांजिस्टर लगा दिया है, दोनों ट्रांजिस्टर लगा दिया है, लगा के सेट को ऑन किया हूँ। और अभी देखिए, पहले हमारा पूरा ऐसा भी साउंड नहीं आ रहा था, फुल वॉल्यूम देने से थोड़ा थोड़ा साउंड आ रहा था। अभी देखिए थोड़ा सा देने से बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है। तो एम्पलीफायर का साउंड का प्रॉब्लम आने से, कम साउंड आने से क्या क्या चेक करते हैं और कैसे इसे चेंज करते हैं आपको दिखा दिया हूँ। ये दोनों ट्रांजिस्टर हमने चेंज किया। देखिए ये दोनों का नंबर था क्या 3055, और मैं सेम नंबर का 3055 लगाया हूँ, वो भी ओरिजिनल वाला 2 लगाया हूँ। तो चैनल को अच्छा लगने से सब्सक्राइब करके रखिए, इसी तरह का वीडियो मैं बना के देता रहूँगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं अगला वीडियो में।